हेलो मॉम्स एंड डैड, वेलकम अगेन टू बी अ मॉम फैमिली। आज की वीडियो में बहुत सारे मिथ्स जो हैं बस्ट करने वाली हूँ, बहुत सारे मिथ्स को ब्रेक करने वाली हूँ इस वीडियो में, जो कि आपके क्यूट बेबी से रिलेटेड है। इस वीडियो में हम ब्रेक करेंगे वो मिथ्स जो कि रिलेटेड है बेबी के फूड से रिलेटेड। अगर बच्चों को सर्दी जुकाम हो जाता है तो बहुत सारे लोगों से आप सुनते आते होंगे कि बच्चों को केला मत दो, उसको तरबूज मत दो, संतरा मत दो, उसको अनार मत दो, क्योंकि इसमें बहुत सारा विटामिन सी है, खट्टे फल होते हैं, साइट्रस फ्रूट होते हैं, बच्चों को नुकसान दे सकते हैं सर्दी जुकाम में। तो क्या ये देना चाहिए, क्या नहीं देना चाहिए, इस बारे में हम कुछ मिथ ब्रेक करेंगे। दूसरा सवाल होता है कि सर्दी खांसी में बच्चों को बाहर मत जाने दो, भाई क्यों मत जाने दो, इस बारे में भी हम डिस्कस करेंगे। उसके साथ में हम डिस्कस करेंगे क्या बच्चों को सर्दी जुकाम खांसी है तो उसको दूध नहीं देना चाहिए, क्या उसको दही नहीं देना चाहिए। इस बारे में हम इस वीडियो में डिटेल में बात करेंगे। और एक और मिथ है जो मैं आपको बताना चाहूंगी, क्या सर्दी खांसी में बच्चों को रागी, बाजरा या फिर उसको घी नहीं देना चाहिए। तो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले एक रिक्वेस्ट, वीडियो पसंद आए, आई होप जरूर पसंद आएगी, तो उसे लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो चलिए शुरू करते हैं और हम सबसे पहले मूव करते हैं पहले सवाल के ऊपर, क्या सर्दी खांसी जुकाम में बच्चे को बाहर नहीं जाने देना चाहिए। वेल ये थोड़ा सा मुश्किल सवाल है, इस पे कहना थोड़ा सा मुश्किल है। क्यों? डिपेंड करता है बच्चे की कितना सर्दी जुकाम है, कितना उसको फीवर भी साथ में है, उसको कितनी खांसी है। अब ये डिपेंड करता है बच्चों को, अगर बहुत ज्यादा सीवियर खांसी, बहुत ज्यादा जुकाम बुखार बहुत ज्यादा है, तो ऐसे केस में मौसम भी अगर बहुत ज्यादा ठंडा है, बहुत ज्यादा कोहरा है, तो आप ऑलरेडी ही अवॉइड करोगे बच्चे को बाहर ले जाना। लेकिन अगर मौसम ठीक है, बिल्कुल टेम्परेचर बिल्कुल नॉर्मल है, आपको लगता है आपका बेबी बाहर जाके थोड़ा सा और रिलैक्स महसूस करेगा, क्योंकि बच्चों को बाहर घूमने जाना, अगर आप डेली रेगुलर बच्चे को ले जा रहे हो, एक दिन अगर नहीं लेके जाओगे तो ऐसे में बच्चा इरिटेट होगा, क्योंकि फंसी रहेगा, बच्चों की नाक एकदम ब्लॉक हो रही होगी और बच्चा इरिटेट भी हो रहा होगा। ऐसे में अगर आप थोड़ी देर के लिए बच्चे को बाहर ले जाओगे तो वो बच्चे के लिए और आपके लिए भी बहुत अच्छा महसूस बच्चा भी करेगा और आप भी महसूस करोगे, क्योंकि बच्चे अगर खुश होते हैं तो पेरेंट्स ऑटोमेटिक खुश हो ही जाते हैं। तो ये टोटल डिपेंड करता है बच्चे की कंडीशन के ऊपर। अगर बच्चा नॉर्मल है, ठीक है, लेकिन अगर हाँ उसको बहुत ज्यादा फीवर है और वो कंडीशन में नहीं है बाहर जाने के, तो ऐसे में आप अवॉइड करें। 10 से 15 मिनट की आउटिंग ठीक है, लेकिन अगर बच्चा बिल्कुल नॉर्मल है, खेल सकता है, कूद सकता है, तो उसे ऑफकोर्स बाहर लेके जाइए, वो एंजॉय करेगा, मस्ती करेगा। लेकिन ध्यान रखिए, अगर बच्चे का जो सर्दी जुकाम बुखार उसका इस तरीके का है कि वो दूसरे को भी उससे इन्फेक्शन हो सकता है, या फिर जिस जगह वो जा रहा है वहां पे किसी को सर्दी जुकाम बुखार है, तो ऐसे में उस क्राउडेड एरिया से बचे, उस जगह पर ले जाए बच्चे को जहां पे ज्यादा क्राउड ना हो, ज्यादा भीड़ भाड़ ना हो, बच्चा बस जाके खुश हो ले, वहां थोड़ा पार्क है तो वहां घूम फिर ले, तो उसका मस्ती और इंटरटेनमेंट हो जाए। और क्योंकि बच्चा जब एक्टिव होता है तो वो थक भी काफी जाता है, खेल कूद में बच्चों के साथ में वो थक जाता है, तो ऐसे में घर आके एकदम फ्रेश होके नहा धो के वो आराम से सो जाता है, क्योंकि कोल्ड कफ बुखार के टाइम पे बच्चों को थोड़ा सा आराम करना भी जरूरी होता है। आइए अब मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, क्या सर्दी जुकाम खांसी में बच्चों को फ्रूट्स नहीं देने चाहिए, यानी कि फल नहीं देने चाहिए। वेल ये बहुत टाइम से ये हमारे दिमाग में बिठा दिया गया है कि अगर बच्चे को कोल्ड कफ खांसी या इवन ठंडे भी चल रही है तो उसको फ्रूट्स मत दो। फ्रूट्स अगर आप दोगे तो उससे उसको सर्दी जुकाम हो जाएगा, खांसी हो जाएगी, केला खाने से हो जाएगी, उस विटामिन सी वाले यानी कि खट्टे फ्रूट्स खाने से बच्चों को सर्दी खांसी हो जाएगी, उसको तरबूज खाने से, केला खाने से, सेब खाने से, उसको जो है अंगूर खाने से, संतरा खाने से सर्दी जुकाम हो जाएगा। वेल ये बिल्कुल एक मिथ है, साइंटिफिकली ये प्रूफ हो चुका है कि जिस फ्रूट में विटामिन सी ज्यादा होता है वो फ्रूट बच्चों को सर्दी जुकाम में देना चाहिए। क्यों? क्योंकि उससे जो बच्चों की इम्यूनिटी होती है वो बूस्ट होती है, उसमें ऐसे फाइटिंग एलिमेंट होते हैं जो सारे वायरसेस को, सारे जो बैक्टीरिया से फाइट करते हैं। इसीलिए विटामिन सी से फुल फ्रूट्स को जरूर बच्चों को सर्दी जुकाम में देना चाहिए। उससे बच्चों की जो अंदर की ताकत होती है इन सारी चीजों से लड़ने की बहुत अच्छी हो जाती है। इसीलिए आप इस मिथ को जो है वो ब्रेक करें, अपने दिमाग से ये बात निकाल दें कि सर्दी खांसी में बच्चों को जो है फ्रूट्स नहीं देना चाहिए। आप जरूर दीजिए, लेकिन उसका इंटेक अकॉर्डिंगली करिए। ऐसा मत करिए कि आप फ्रूट्स ही दिए जा रहे हैं, उसके अलावा कुछ नहीं दे रहे हैं। वेल फ्रूट्स को देने का सबसे अच्छा टाइम जो होता है वो होता है सुबह 10 बजे से दोपहर के 2 बजे तक।
वो बेस्ट टाइम होता है बच्चों को फ्रूट्स देने का। इसी टाइम में बच्चों को फ्रूट्स दीजिए, उसके कोई भी हार्म्स नहीं होंगे। आप बनाना को बीच में से कट कीजिए, उसके अंदर सॉल्ट और ब्लैक पेपर का जो पाउडर है वो मिक्स कर दीजिए, लगा दीजिए। ब्लैक पेपर बहुत अच्छा होता है, ब्लैक पेपर का पाउडर, तो वो आप लगा के दीजिए। बनाने से आपके बच्चे को कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। आइए फटाफट से आप मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्या सर्दी खांसी में दूध और दही बच्चे को नहीं देना चाहिए? ये भी एक मिथ है, इसको आज आप बिल्कुल ब्रेक कर दीजिए, इसको बस्ट कर दीजिए कि सर्दी खांसी में बच्चे को दही और दूध नहीं देना चाहिए। हाँ, अगर आपके माइंड में अगर भी थोड़ा सा भी डाउट है तो आप बहुत इजीली अपने बच्चे को दही दे सकते हो। उसका मैं प्रोसेस बताती हूँ। दही में आप चाहें तो अदरक का, करी पत्ता का, या फिर आप जीरे का तड़का लगा के या फिर छौंका लगा के आप उसको दे दीजिए। बच्चे को कोई भी नुकसान नहीं होगा। नेक्स्ट मूव करते हैं कि दूध बच्चे को सर्दी खांसी में नहीं देना चाहिए, उसको जो म्यूकस इकट्ठा हो जाएगा। पहले हम लोग भी ये सारी चीजें फॉलो करते थे। मैं अब कभी भी ऐसा नहीं करती कि बच्चे को अगर सर्दी खांसी है तो उसको दही ना दूं या दूध ना दूं। सर्दी खांसी के बहुत सारे और रीजन होते हैं। इसका ये फैक्टर नहीं होता कि आप जो है सर्दी खांसी अगर है तो वो दूध या दही की वजह से हो गया, ऐसा कुछ भी नहीं है। दूध देते टाइम आप कर सकते हो कि उसमें टर्मरिक पाउडर थोड़ा सा ऐड कर दीजिए। बेबी को हमेशा गुनगुना दूध दीजिए, उससे कोई भी बच्चे को हार्म नहीं होगा। अगला सवाल पे हम मूव करते हैं। क्या बच्चों को अगर सर्दी खांसी है तो उसको हम नहला सकते हैं? यस, आप ऑफ कोर्स नहला सकते हैं, बशर्ते ठंडे पानी को आप अवॉइड करिए। मैं पूरी समर्स में भी पूरी कोशिश करती हूँ बच्चे को जो है वो हल्के गुनगुने पानी से ही नहलाएं। सर्दी के मौसम में हल्का सा तेज कर सकते हैं, लेकिन आप ध्यान रखिए, एल्बो टेस्ट करिए, क्योंकि अगर गर्म पानी ज्यादा होगा तो बच्चे को नुकसान हो सकता है। इसीलिए अगर बच्चे को सर्दी जुकाम बुखार है, लेकिन बुखार के टाइम में अगर 102 डिग्री से ऊपर है तो उस केस में आप बच्चे को स्पंज बाथ दीजिए, वो अच्छा रहता है। तो ये भी मिथ ब्रेक हो चुका है कि सर्दी जुकाम और खांसी में बच्चों को नहलाना चाहिए। क्या नहीं नहलाना चाहिए? बच्चों को जरूर नहलाना चाहिए। बच्चे एनर्जेटिक फील करते हैं, बच्चे फ्रेश फील करते हैं और भी एक्टिव हो जाते हैं। अगर बच्चे नहीं, मान लीजिए उसको नोजी आ रही है या कफ है, तो उसने हाथ यहाँ पे लगा लिया है, नोजी का हाथ कहीं पे लगा लिया, उसकी जगह यहाँ पे कहीं लगा लिया बॉडी पे, तो ऐसे में वो जो बैक्टीरिया जो इन्फेक्शन है वो दूसरी जगह फैल जाता है। दोबारा से बच्चा वहीं पे हाथ लगाएगा तो बच्चे को प्रॉब्लम हो सकती है। गुनगुने पानी से नहाने से बच्चों की जो भी बैक्टीरिया है, वायरस है, वो बिल्कुल चले जाते हैं, बच्चा एकदम फ्रेश फील करता है। अब मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ कि सर्दी जुकाम में क्या बच्चों को रागी और बाजरा नहीं देना चाहिए? बिल्कुल, ये भी एक मिथ है, इसको भी आप ब्रेक कर लीजिए। आप आसानी से बच्चों को रागी और बाजरा की जो भी रेसिपीज हैं वो सर्दी जुकाम में दे सकते हैं। ये बहुत हेल्दी है, बहुत न्यूट्रिशियस है, इसमें बहुत आयरन होता है, बहुत सारे न्यूट्रिशंस का ये सोर्स होता है, इसीलिए आप इसको जरूर दीजिए। मैंने फुल टाइम बेबी को रागी भी दिया है और बाजरा भी दिया है जब भी मेरे बेबी को कोल्ड एंड कफ होता है। अगेन एक डिस्क्लेमर देना चाहूंगी, अगर बच्चे को किसी भी चीज से किसी टाइप की कोई एलर्जी है या कोई इन्फेक्शन है, कुछ बच्चों में ऐसा होता है, क्योंकि ये मैं पब्लिक फोरम पे बात कर रही हूं, तो अगर किसी बच्चे को ऐसा कुछ है तो प्लीज उस फूड को, उस चीज को आप अवॉइड करिए। अपने डॉक्टर से कंसल्ट करके ही अपने बच्चे को कोई भी चीज दीजिए। इन नॉर्मल केसेस में ऐसा कुछ नहीं है कि इन सारी चीजों को आप यूज करने से आपके बच्चे को सर्दी जुकाम हो जाएगा या सर्दी जुकाम है तो वो बढ़ जाएगा। आई होप ये वीडियो आपके लिए काफी हेल्पफुल रही होगी। आपके बहुत सारे डाउट जो हो गए होंगे वो क्लियर हो गए होंगे। अगर हुए हो तो प्लीज लाइक बटन पे जरूर क्लिक करिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। मैं इस टाइप की बहुत सारी वीडियो करती हूँ, वो आपके लिए बहुत हेल्पफुल रहती है। कमेंट में अगर आपको कुछ लिखना है या आपको कुछ एडवाइस करनी है तो वो प्लीज आप जरूर लिख के भेजिए, या फिर आपका इससे रिलेटेड कोई क्वेश्चन है तो वो जरूर लिखिए, क्योंकि मैं उसका जरूर आपको रिप्लाई करूंगी। वीडियो पसंद आए लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें, सब्सक्राइब करें, शेयर बहुत जगह करें, क्योंकि इस चैनल से बहुत सारे पेरेंट्स को हेल्प हो सकती है, इसलिए प्लीज शेयर बटन पे जरूर क्लिक करें। देन बी हेल्दी, बी सेफ, हैव अ गुड डे, बाय बाय। अपना बहुत ख्याल रखें। थैंक्स फॉर वॉचिंग बी अ मॉम चैनल। बाय बाय।